नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल आयुर्वेदा एक्सपर्ट पर। दोस्तों, मौसम में जरा सा भी बदलाव का असर हमारे गले पर सबसे पहले पड़ता है। आज हर जगह कोरोना वायरस से बचाव के प्रयास किए जा रहे हैं और उसी का एक महत्वपूर्ण लक्षण है खांसी। इसमें व्यक्ति को गले में खराश, बलगम, कफ, खांसी और सीने में दर्द भी हो सकता है। दोस्तों, आज जो रेमेडी मैं आपके लिए लाई हूँ वह घर के इंग्रेडिएंट से बनती है जो आपके किचन में आसानी से मिलते हैं। यह क्विक और फास्ट रेमेडी आपको फ़ायदा करेगी और घर के बच्चे, बड़े और बुज़ुर्गों सभी के लिए लाभदायक है। यह कैसे बनेगी, कब खाएं, यह सब मैं आपसे शेयर करूंगी। यह आपके गले की खराश, खांसी और बलगम को ठीक रखेगी। बस थोड़ी सी मेहनत और रिजल्ट आपके सामने। दोस्तों, हमें चाहिए काली मिर्च, लौंग, अदरक जो कि छिल के धोया हुआ है, सेंधा नमक जो कि हम उपवास या व्रत में खाते हैं, शहद और हल्दी पाउडर। सबसे पहले काली मिर्च के 20 दाने हम लेंगे। उसे गैस ऑन कर तवे पर हल्की भून लें। यह बलगम की झिल्ली को ढीला करती है और छाती में जमे कफ को कम करती है। इसके बाद लौंग की 10 कली लेंगे। उसे स्टील की चाय की जो छलनी होती है उस पर रखकर हमें गैस पर अच्छे से जलाना है ताकि हम उसकी राख या आयुर्वेद में जिसे मसी कहते हैं वह बना सकें। दोस्तों, लौंग की मसी या राख खांसी में बहुत फ़ायदा करती है। अगर आप यह ना कर पाएँ तो काली मिर्च के साथ उसे तवे पर भून लें। लौंग को जलाने के बाद उसकी मसी या राख बना लें। उसे पत्थर से अच्छे से पीस लें तो उसका पाउडर बन जाएगा। काली मिर्च को खलबत्ते या पत्थर की सहायता से पाउडर कर लें। आप चाहें तो लौंग की मसी और काली मिर्च का पाउडर बनाकर ज़्यादा समय तक के लिए रख सकते हैं। जो तवा हमारा गरम है उस पर थोड़ा अदरक रख दें जिससे उसका रस आसानी से निकल जाए। अदरक को घिस लें। दोस्तों, कफ या बलगम का बनना शरीर की एक नेचुरल प्रोसेस होती है, लेकिन जब इसका निर्माण ज़्यादा मात्रा में होता है तो परेशानी खड़ी होती है। इसका सीधा असर मुंह, नाक, गले, साइनस और फेफड़ों पर पड़ता है। अदरक घिसने के बाद साफ कपड़े या रुमाल की सहायता से दबाकर उसका रस निकाल लें। अब 20 काली मिर्च का पाउडर लें जो हमने बनाया था। अगर बच्चों के लिए बना रहे हैं तो इसका 1/4 भाग लें। यह जो मात्रा है यह मैं बड़ों के लिए बना रही हूँ। इसके बाद 10 लौंग का पाउडर जो हमने बनाया था वह लें। बच्चों के लिए अगर आप बना रहे हैं तो इसका 1/4 भाग लें। हल्दी 1 चुटकी लेना है। इसमें एंटीसेप्टिक, एंटीबैक्टीरियल, एंटी इन्फ्लेमेटरी, एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज़ होती हैं। सेंधा नमक भी हमें 1 चुटकी ही लेना है। सेंधा नमक कफ को पतला कर निकालने में मदद करता है। अदरक का रस हमें पूरा 1 चम्मच लेना है। बच्चों के लिए अगर आप बना रहे हैं तो आधा चम्मच लें। इसके बाद शहद 1 चम्मच डालकर पूरे मिश्रण को अच्छे से मिक्स करें। दोस्तों, यह खांसी, कफ, बलगम, गले में खराश की रेमेडी तैयार है। इसे आप दिन में 3 बार लें। अगर आपको ज़्यादा खांसी है तो 4 बार ले सकते हैं, लेकिन ध्यान रखें इसे खाने के बाद आधे से 1 घंटे तक पानी न पिएं। इस बात का आपको खास ध्यान रखना है। अगर आपको हल्का कफ ही है तो आप इसे 2 बार ही लें। बच्चों को कम मात्रा में दें, इस बात का ध्यान रखें। दोस्तों, यह थी पूरी जानकारी कि खांसी, कफ, बलगम के लिए आप परेशान हैं तो उसके लिए हम क्या लें जिससे कि वो आसानी से ठीक हो जाए। आपको अगर मेरा ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन बटन ज़रूर दबाएं जिससे हमारे वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले आप ही को मिले। आप सभी का यह वीडियो पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।